जी भैया, आपका नाम? मेरा नाम शिवम गुप्ता। शिवम गुप्ता। ये जो आपने दवाई ली है, ये किस चीज़ के लिए ली है? ये तो मैंने कफ के लिए, खांसी के लिए लिया है ये। इसे कब से इस्तेमाल कर रहे हैं आप? लगभग 2 महीने से। 2 महीने से। हम्म, तो ये दवा फ़ायदा करती है? बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे एकदम। गर्म पानी में तो बहुत ही फ़ायदा करे। अच्छा। हम्म, इससे पहले आप खांसी के लिए कौन सी दवाई इस्तेमाल करते थे? वो ऐसे ही कोई अंग्रेजी ले ली, बस कहीं ना कहीं से ऐसे ग्लाइकोडीन वगैरह इस तरह की जो दवाइयाँ आती हैं वो ले ली। अच्छा, तो उनसे आपको फ़ायदा नहीं मिलता था? नहीं मिलता तो था, पर ये ज़्यादा बढ़िया लगी। ये इसमें तो मुलेठी है ना, हाँ, तो जब वो हलक में जाती है तो मिर्च लगती है, हाँ। तो उससे गला खुलता है। अच्छा। हाँ। और और दूसरा, बच्चों के लिए लिए तो बच्चे भी बड़े प्यार से पी लेते बच्चे भी प्यार से पीते हैं? हैं। बच्चे भी अच्छी तरह से पीते हैं? हाँ, मीठी है ना बिल्कुल। मीठी है, टेस्ट है। हाँ, टेस्टी है। तो औरों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? मेरे हिसाब से तो ऐसा इस्तेमाल करना चाहिए, आयुर्वेदिक दवाई है, कोई नुकसान नहीं है। नुकसान नहीं है। ठीक है, थैंक यू।